जन जन का रखे ध्यान, टीबी मुक्त भारत अभियान। जन जन का रखे ध्यान, टीबी मुक्त भारत अभियान। अगर उम्र 60 पार हो चली या कुपोषण से मानी हार, टीबी रोगी संग संपर्क में है रहते या 5 साल में हुए कभी टीबी का शिकार, मधुमेह है या HIV या धूम्रपान की लत लगी है, टीबी की तुरंत जांच कराएं। आपके हित में यही है। महसूस हो लक्षण तो टीबी की जांच कराएं। बेहतर स्वास्थ्य के साथ सुंदर भविष्य बनाएं। जन जन का रखे ध्यान, टीबी मुक्त भारत अभियान। जन जन का रखे ध्यान, टीबी मुक्त भारत अभियान। क्या आपको भी टीबी का खतरा